Hello student, today we see the remaining PLC ladder programming for Boolean algebra. So see, NAND gate. In NAND gate, when both the inputs are high, then the output is low. Okay, means agar dono input kya rahenge, high rahenge, to output kya rahega, low rahega. अदरवाइज आउटपुट क्या रहेगा, हाई रहेगा. ओके, सो दिस इज़ द सिंबल फॉर नैंड गेट. टू इनपुट्स, वन आउटपुट, एंड दिस इज़ द इक्वेशन वाई इज इक्वल्स टू ए डॉट बी बार. ओके, एंड दिस इज़ द ट्रूथ टेबल. फ्रॉम दैट ट्रूथ टेबल वी कैन से दैट व्हेन बोथ द इनपुट्स आर हाई देन आउटपुट इज लो. ओके, so this is the NAND gate. Then we see the equivalent or NAND gate description. When any one or both the inputs are zero, then the output is one, or when both the inputs are one, then output is zero. Already हम लोगों ने ये जो ट्रूथ टेबल है उस पर से देखा है कि अगर दोनों इनपुट क्या रहेंगे, हाई रहेंगे, तो आउटपुट लो आएगा, और एनी वन इनपुट इज़ लो देन आउटपुट इज़ हाई. ओके, देन वी सी एनी वन इनपुट इज एनी वन और बोथ द इनपुट इज लो दैट इज़ ज़ीरो देन आउटपुट इज़ वन. ओके, then we see by using De Morgan's theorem the above equation is, we know that the equation of NAND gate, that is A dot B bar, it is also written as A bar plus B bar, depend on De Morgan's theorem. Okay, that is output of NAND gate is equal to the addition of two individual complemented inputs. Okay, then we see the equivalent logic. This is the equivalent logic for NAND gate. We write this equation in symbol form, that is this one is the A bar and this one is the B bar. Okay, and this is the our OR gate symbol, so it is the equation that is A bar plus B bar. Okay, it is already study in digital technique subject. Okay, then after that we see the ladder diagram. So using previous ladder diagram of OR gate and NOT gate, one can draw the ladder diagram of NAND gate. Okay, because the NAND gate is the combination of OR gate and NOT gate, so the ladder diagram is also the combination of OR gate and NOT gate. Okay, so this is the ladder diagram for NAND gate. This, then we see the description. See, ladder diagram, two normally closed contact of input A and input B are connected parallelly. Okay, input A and input B are connected parallelly, that is logically OR, the complemented input A and input B. Okay, so this is the output and this one is the ladder diagram for NAND gate. Okay, we compare it with OR gate and NOT gate, and what is the difference is that only difference is that OR gate, only this symbol. Okay, in OR gate only this symbol is there, and in that NAND gate the NOT gate combination will be there. Okay, OR gate mein aap logo ko aise dikha tha, I think aise tha OR gate mein. Okay, और गेट में ऐसे था आपका.
है, अगर अभी ये कॉम्बिनेशन है और नॉट गेट का, सो और गेट तो ऑलरेडी ऐसी है, अभी नॉट गेट के लिए हम लोग क्या करेंगे, सिर्फ ये एक जो है नॉट गेट की जो सिंबल है लैडर डायग्राम का वो ऐड करेंगे, सो ये ए हो गया और ये बी हो गया, सो दिस इज़ द कॉम्बिनेशन ऑफ नैंड एंड सॉरी कॉम्बिनेशन ऑफ और एंड नॉट गेट। ओके, आफ्टर दैट वी सी द नॉर गेट। नॉर गेट व्हेन बोथ द इनपुट्स आर ज़ीरो देन द आउटपुट इज़ वन। ओके, अगर दोनों इनपुट क्या रहेंगे, ज़ीरो रहेंगे तो आउटपुट क्या आएगा, वन आएगा। और व्हेन एनी वन और बोथ द इनपुट्स आर वन देन द आउटपुट इज़ ज़ीरो, मीन्स अदर केसेस क्या रहेंगे, इसके ज़ीरो रहेंगे। ओके, सिर्फ ये केस वन रहेगी, मीन्स अगर दोनों इनपुट लो रहेंगे तो आउटपुट वन आएगा, अदरवाइज जब जो बाकी के केसेस है 0 1 है और 1 1 है उसमें क्या रहेंगे, इट इज़ ज़ीरो। ओके, सो दिस इज़ ऑन ट्रुथ टेबल ऑल्सो, सो दिस इज़ द सिंबल फॉर नॉर गेट। ओके, इन नॉर गेट व्हाट विल बी, इट इज़ द कॉम्बिनेशन ऑफ अगेन और एंड नॉट। ओके, वी ऑलरेडी नो द सिंबल ऑफ और गेट, दिस इज़ द सिंबल फॉर और गेट, एंड अगर इसमें अगर नॉट ऐड किया है सो इधर क्या आता है, बबल आता है, सो दिस इज़ द सिंबल फॉर नॉर गेट। ओके, अगेन टू इनपुट्स एंड वन आउटपुट, दिस इज़ द इक्वेशन फॉर नॉर गेट, ए प्लस बी होल बार। ओके, देन ऑलरेडी वी सी द ट्रूथ टेबल, बोथ द इनपुट आर लो देन आउटपुट इज हाई, अदरवाइज इट इज़ लो। ओके, देन व्हेन इनपुट ए एंड बी आर ज़ीरो देन द आउटपुट इज़ वन, अदरवाइज इट इज़ ज़ीरो, अभी बताया मैंने वही है। बाय यूजिंग डी मॉर्गन्स थ्योरम अगर लगाएंगे हम तो क्या होगा, ए प्लस बी होल बार का क्या लिखते हैं हम लोग, ए बार प्लस सॉरी ए बार डॉट बी बार। ओके, देन वी सी द इक्वेलेंट लॉजिक, ऑलरेडी वी सीन डिजिटल टेक्निक सब्जेक्ट, द आउटपुट ऑफ और गेट इज इक्वल टू द प्रोडक्ट ऑफ इंडिविजुअल कॉम्प्लीमेंट्स ऑफ इनपुट ए एंड इनपुट बी। देन वी सी द इक्वेलेंट लॉजिक, दिस इज़ द ए बार एंड दिस इज़ द बी बार, दिस इज़ द सिंबल फॉर एंड गेट। ओके, सो दिस इक्वेशन विल बी राइट इन एंड गेट, आउटपुट इक्वेशन विल बी राइट इन एंड गेट। ओके, सो ए बार डॉट बी बार इज़ देयर, दिस इज़ ऑलरेडी डिटेल हम लोगों ने सीखा है डिटेल में, डिजिटल टेक्निक्स में ये कैसे आता है। सो आफ्टर दैट वी सी द लैडर डायग्राम फॉर नॉर गेट, ऑलरेडी वी नो दैट इट इज़ द कॉम्बिनेशन ऑफ और एंड नॉट। ओके, सो ऑलरेडी आपने और गेट में देखा है कैसे था, और गेट में आपका जो लैडर है वो ऐसे था। ओके, ये ए था ये बी था, अभी ये इसमें नॉट भी है, सो क्या ऐड करेंगे, एक नॉट गेट का सेफ लाइन ऐड करेंगे, सिंबल ऐड करेंगे, सो दिस इज़ ए दिस इज़ बी, इट इज़ कनेक्टेड इन सीरीज। ओके, सो सी द एक्सप्लेनेशन, इन अबव लैडर डायग्राम टू नॉर्मल क्लोज्ड कॉन्टैक्ट्स ऑफ इनपुट ए एंड इनपुट बी आर कनेक्टेड इन सीरीज, सो लॉजिकली एंड द कॉम्प्लीमेंटेड इनपुट ए एंड इनपुट बी। ओके, सो दिस इज़ द नॉर गेट, देन वी सी द एक्सॉर गेट, वी नो दैट द ट्रुथ टेबल फॉर एक्सॉर गेट, व्हेन ऑड नंबर्स ऑफ इनपुट्स आर हाई देन द आउटपुट इज हाई। ओके, ऑड नंबर मीन्स किसी भी एक में अगर वन रहा, ओके, सो द आउटपुट क्या रहेगा, हाई रहेगा। ओके, अदरवाइज इट इज ज़ीरो रहेगा। ओके, देन वी सी द डिस्क्रिप्शन, दिस इज़ द सिंबल फॉर एक्सॉर गेट, टू इनपुट्स इज देयर एंड वन आउटपुट इज देयर, दिस इज़ द एक्सप्रेशन, ए एक्सॉर बी। देन वी सी इन अबव लॉजिक, व्हेन एनी वन इनपुट आइदर इनपुट ए और इनपुट बी इज़ वन देन द आउटपुट इज वन, अदरवाइज इट इज़ ज़ीरो, ऑलरेडी हम लोगों ने ट्रुथ टेबल से देखा है। व्हेन ओ ऑड नंबर ऑफ इनपुट आर वन,
देन आउटपुट इज वन. अभी ये वेन एनी वन इनपुट आइदर ए और बी इज वन, मीन्स अगर वन जीरो रहा या फिर जीरो वन रहा तभी आउटपुट क्या आएगा, हाई आएगा. ओके, अदरवाइज जो दो केसेस बचे हैं उसमें क्या आएगा, जीरो आएगा, मीन्स वन वन और जीरो जीरो में. ये किस में होता है, एक्सऑर गेट में. ओके, देन वी सी इक्वेशन ऑफ एक्सऑर गेट इज सम ऑफ टू टर्म्स. देन द फर्स्ट टर्म इज द प्रोडक्ट ऑफ इनपुट ए एंड द कॉम्प्लीमेंट ऑफ इनपुट बी. ओके, अभी ये जो है आपके ये जो इक्वेशन आया है उस पर से लिखा है. देखो, द फर्स्ट टर्म इज द प्रोडक्ट ऑफ इनपुट ए एंड द कॉम्प्लीमेंट ऑफ बी. ओके, टू रिप्रेजेंट दिस प्रोडक्ट इन लैडर डायग्राम टेक अ एनओ कॉन्टैक्ट फॉर द इनपुट ए एंड एन सी कॉन्टैक्ट फॉर द इनपुट बी. ओके, देन कनेक्ट देम इन सीरीज. अभी इसको कैसे ड्रॉ किया है वो भी बताया उन लोगों ने. अगर इनपुट ए है आपका, अगर इनपुट ए है उसके लिए आप उन्होंने क्या किया है, नॉर्मली ओपन कॉन्टैक्ट लिया है, और इनपुट बी मीन्स उस पर ऊपर क्या है, बार है, इसलिए वो नॉर्मली क्लोज कॉन्टैक्ट लिया है और उन दोनों को सीरीज में कनेक्ट किया है. ओके, देन सेकंड टर्म देखिए क्या है, प्रोडक्ट ऑफ इन्वेंटेड इनपुट ए डॉट इनपुट बी. ओके, सो टू रिप्रेजेंट द प्रोडक्ट इन लैडर डायग्राम कनेक्ट नॉन क्लोज्ड कॉन्टैक्ट ऑफ इनपुट ए. ओके, सो इनपुट ए को हम लोगों ने क्या किया है, नॉर्मली क्लोज कॉन्टैक्ट से कनेक्ट किया है, और जो इनपुट बी है वो किससे कनेक्ट किया, नॉर्मली ओपन कॉन्टैक्ट, और इन दोनों को सीरीज में हम लोगों ने क्या किया है, कनेक्ट किया है. ओके, सो इसको जो है यहाँ पे जो है ये आता है ए बार डॉट बी आता है. ठीक है, यहाँ पे करेक्शन है, ये क्या आएगा, ए बार डॉट बी. ओके, अभी इसमें क्या किया है, ये दोनों सीरीज में कनेक्ट करके फिर ये पैरेलल में कनेक्शन किया है. टू रिप्रेजेंट द सम ऑफ दिस प्रोडक्ट ऑन लैडर डायग्राम कनेक्ट दिस सीरीज. सो ये जो है आपका लैडर डायग्राम का जो है एक्सॉर गेट का लैडर डायग्राम हो गया है आपका. सो ये डिटेल एक्सप्लेनेशन था नैंड नॉर और एक्सॉर गेट का. ओके, सो दिस इज़ द लैडर डायग्राम फॉर एक्सॉर गेट. सो थैंक यू.